हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका सनी भाई। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों, तो आज मैं बनाने जा रहा हूं थाई रेसिपी जिसका नाम है पत का पाव काय। और इसे हमारे इंडिया में कह सकते हैं तुलसी वाला चिकन। तो थाईलैंड में लॉकडाउन चल रहा है तो 1 साल से ज़्यादा हो गया है, तो मैं थाईलैंड नहीं जा पाया, इसलिए मैं थाई फूड बहुत मिस कर रहा हूँ। आई लाइक थाई फूड सो मच। सो आज मैं खुद बनाने जा रहा हूँ, ट्राई कर रहा हूँ फर्स्ट टाइम। इसका टेस्ट बहुत बढ़िया है जब मैंने इसको खाया था। तो आज मैं बनाने जा रहा हूँ पत का पाव खाए। तो आप सब वीडियो लास्ट तक देखना कि कैसे क्या क्या इंग्रेडिएंट इसमें डालते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा न्यू। इंग्रेडिएंट में चाहिए हमको लहसुन और 8-10 लाल मिर्च एंड ग्रीन बीन्स, एक लेमन, और ये है हमारी तुलसी। और ये मैंने 700-750 ग्राम चिकन लिया है। ये 2-3 पर्सन्स के लिए है। और एक हमें चाहिए सोया सॉस एंड और चिकन मसाला, कोई भी चिकन मसाला ले सकते हैं। तो ये इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए। तो दोस्तों, ये थे इंग्रेडिएंट जो इस रेसिपी में हम यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम स्टार्ट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम चिकन के पीसेस करेंगे छोटे छोटे। आपको बता देता हूँ कि कैसे करने हैं। ये जो ब्रेस्ट है, तो सबसे पहले हम चिकन के पीस करेंगे ऐसे। आपको मैं बता रहा हूँ, ये ब्रेस्ट है, इसको ऐसे हम पतला करेंगे पहले। ऐसे ही हम पीस करेंगे इसके। तो इतने छोटे छोटे पीस करने हैं आपको चिकन के। ये देख लीजिए इतने छोटे। चिकन हमने छोटा छोटा चॉप कर दिया है। तो अब हम ये जो ग्रीन बीन्स हैं इसको करेंगे, छोटा छोटा करना है इसको भी। ये देखिए इतना छोटा छोटा करेंगे। ये हमने बीन्स चॉप कर लिए हैं। ये देखिए हमने चिकन चॉप कर लिया है और ये बीन्स को चॉप किया है। ऐसे करना है। तो सबसे पहले हम लहसुन और जो लाल मिर्च है इसको स्मैश करेंगे इसके अंदर। बट ये मैं थाई रेसिपी बना रहा हूँ, मुझे ये थाई स्टाइल नहीं लग रहा, तो कुछ डिफरेंट करना चाहता हूँ मैं। तो इसके लिए आपको दिखाता हूँ। ये बनी बात, अब लग रहा है पूरा थाई स्टाइल। हाँ, सबसे पहले हम इसमें लहसुन डालेंगे। इसको थोड़ा सा स्मैश करेंगे हम। ऐसे ज़्यादा नहीं करना, बस थोड़ा करना है। इतना इतना करना है, ज़्यादा नहीं करना बस। ये हो गया। तो अभी इसमें ही हम लाल मिर्च डालेंगे। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितनी भी डालनी है। मैं ज़्यादा स्पाइसी लाइक नहीं करता। अब ये पूरा थाई स्टाइल से मैं बना रहा हूँ पत का पाव का। में ऐसे ही बनाते हैं। आप मिर्च को ज़्यादा स्मैश मत करें, क्योंकि ज़्यादा स्मैश करेंगे तो ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा, इसीलिए थोड़ा सा स्मैश करेंगे जैसे ऐसे ही स्मैश करना है। तो हम एक कढ़ाई लेंगे। तो
5 से 6 चम्मच ऑयल डालेंगे। कोई भी ऑयल डाल सकते हैं आप। मैंने 6 चम्मच डाले हैं। थोड़ा तेल को थोड़ा गर्म करेंगे। तेल अभी गर्म हो गया है। ओके गाइस, तो सबसे पहले हम जो हमने लाल मिर्च एंड लहसुन को स्मैश किया है, इसको डालेंगे। इसको डालने के बाद ऐसे इसको हिलाना है आपको, ज़्यादा ये बर्न ना हो जाए। ये मैंने गैस को कम किया था तो ये थोड़े से ब्राउन हुए हैं। एंड अभी मैं इसमें चिकन डालने जा रहा हूँ। तो ये मैंने चिकन डाल दिया और इसको मिक्स करेंगे ऐसे। गैस को हम ना फुल कर देंगे। अभी मैंने गैस को फुल कर दिया। इसको हिलाते रहना है आपने। पाँच मिनट तक इसको आपने ऐसे रखना है और इसको हिलाते रहना है। तो अभी हम इसमें जो हमने बीन्स काटी है वो डालेंगे, ग्रीन बीन्स। और ये मैंने डाल दिया और इसको मिक्स कर देना है। तो अभी 5 मिनट के बाद अब हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। मैंने 2 चम्मच डाले हैं, इससे ज़्यादा ना डालें। इसका थोड़ा कलर भी ब्राउन सा हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। मिक्स कर देंगे इसको। थोड़ा सा हम इसमें शुगर डालेंगे, चीनी डालेंगे थोड़ा सा, जो इसका टेस्ट है वो स्वीट हो, क्योंकि मैंने स्पाइसी काफ़ी डाली है। आप 1 से 2 चम्मच डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो भाई ऐसा दिख रहा है अभी, बहुत ही अच्छा कलर और अच्छा दिख रहा है, डिलीशियस दिख रहा है। फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ, आई होप कि बहुत ही स्वादिष्ट होगा। तो अभी इसमें हम डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना हमने। तो ये मैंने नमक डाल दिया और डालेंगे चिकन मसाला। कैच का मैंने लिया, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं और ज़्यादा नहीं डालना आपने। तो सॉल्ट और चिकन मसाला डाला मैंने, तो उसको बाद इसको अच्छे तरह मिक्स करेंगे। और इसकी स्मेल जो है ना, क्या स्मेल आ रही है इसकी, बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। आई होप के बहुत स्वादिष्ट होगा। और इसका कलर देखिए कितना अच्छा आ रहा है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ इसका टेस्ट थोड़ा सा कैसा है, तो उसके बाद फाइनल इसको कर लूँगा। आप चेक कर लेना जब आप चिकन बना रहे हैं। आपको चेक करना है कि चिकन आप जो है अच्छे से बन चिपक गया है या नहीं। अच्छे से बन गया है, अच्छे से पक गया है। तो अब जो है, जो इसका मेन इसका जो तुलसी है, उस इसमें हम तुलसी डालेंगे, जो इसको बहुत अच्छा बनाता है। तो ये मैंने तुलसी डाल दी, तो अब इसको डाल देंगे। मैंने टेस्ट किया, टेस्ट तो बहुत अच्छा आ रहा है। अभी देखो तुलसी डालने के बाद अब जो टेस्ट आएगा वो हम बताऊंगा कि कैसा है। जो तुलसी का टेस्ट होता है, बहुत स्मेल होती है, बहुत अच्छी होती है। तो
अब ये रेडी हो गया है हमारा पक कफा का है तुलसी वाला चिकन। तो ये देखिए तुलसी ऐसे हो जाएगी 1-2 मिनट के बाद। तो ये रेडी है हमारा। आप मेक श्योर कर लेना एक बार कि जो आपका चिकन है वो पूरी तरह से पक चुका है या नहीं। 10 मिनट में ये रेडी हो जाएगा। अब आप कुकिंग करोगे तो अभी ये रेडी हो चुका है। तो मैं गैस बंद कर रहा हूँ। ये देखिए क्या बात है। फर्स्ट टाइम, ये पहली बार मैं थाई फूड कुकिंग कर रहा हूँ। मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे बताया है कि ऐसे रेडी होने के बाद ये कुछ ऐसी लुक आएगी इसकी। तो आप देख लो, आप बनाकर मुझे बताओ कि टेस्ट कैसा है इसका। तो इसके बाद हम एग फ्राई करेंगे, हाफ फ्राई। तो मैंने तेल डाला है इसमें थोड़ा सा। तो ये हाफ फ्राई हो गया है हमारा। गाइस ये हमारा पक कफा और चिकन रेडी है। तो ऐसा लुक आएगा, इसको लुक आया है। मैंने ये थाई रेसिपी बना ली है। तो इसका फाइनल लुक आपने देख लिया होगा। तो अब हम इसको टेस्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले मेरा फ्रेंड टेस्ट करेगा। मेरे से तो इंतज़ाम नहीं हो रहा। तो भूख भी काफ़ी लग गई है, काफ़ी टाइम लग गया हमारे को वीडियो बनाते बनाते। और अभी करें शुरू। अभी टेस्ट करके बताते हैं आपको कि कैसा बना है। दिखने में तो बहुत स्वादिष्ट लग रहा है। तो अभी मैं टेस्ट करने जा रहा हूँ। ये थोड़ा सा मैंने एग फ्राई लिया। ये राइस थोड़े से और इस पे डाला चिकन। लाजवाब। अरे ये तो सेम टू सेम बना है। बहुत अच्छा बना है, बहुत ही अच्छा। सुपर। अल्लाह महमान, बहुत ही स्वादिष्ट बना है। थाईलैंड में इसको बोलते हैं, जैसे बहुत ही स्वादिष्ट है तो इसको बोलते हैं अल्लाह महमान, कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है। आप भी ट्राई करना, बहुत अच्छा बना है। अब मैं तो खाने लगा हूँ। ओके गाइस, तो आप भी, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियो, और खुद ट्राई करें कि कैसे आप भी थाई फूड बना सकते हैं। तो बाकी आप मेरा फ्रेंड बताएगा आपको कि कैसा। मैं कुछ नहीं बताने वाला, अभी खाने वाला हूँ। बहुत ही अच्छा बना है। फर्स्ट टाइम मैंने बनाया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया टेस्ट है इसका। खाने दो, अभी बाद में बताते हैं। तो ठीक है, फिर आप ये अब हम खाने जा रहे हैं। तो आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को तो सपोर्ट करें। तो ओके बाय, थैंक यू गाइस, बाय बाय।